मजा। बंदर भाई तेरा फॉलोअर्स जंगल तक ही है क्या? ये मरीन ड्राइव है या लवर्स गार्डन? सब तरफ कपल्स ही कपल्स हैं। मुझे बहुत सिंगल फील करवा रहे हैं ये नए नए आशिक। शादी के बाद या तो सीमेंट के ड्रम में जाएंगे या हनीमून से सीधे स्वर्ग। यो गाइस, मरीन ड्राइव पे आज शाम का मजा। बंदर भाई तेरा फॉलोअर्स जंगल तक ही है क्या? और तुम डिडी सेल्फी में क्वीन, रियल में क्वारंटीन। अबे ये बंदर क्या कर रहा है इधर? मैं तो भाई मेरी लाइफ जी रहा हूँ, तेरी लाइफ तो बॉस की गालियां खाते खाते ही खत्म होगी। ये तो अपने को ही बोल रहे हैं। चलो बेटा 9, 2, 11